सत नाम वाहिग्रू साहिब जी सोठ महला नौवां यह जग मीत ना देखेयो कोई सगल जगत अपने सुख लाग्यो दुख में संग ना होई यह जग मीत ना देखेयो कोई सगल जगत अपने सुख लाग्यो दुख में संग ना होई राहाओ तारा मीत पूत सन बंदी सगरे तानसियो लाग्यो जब ही निर्तन दिखेयो नर को संग चाड सब पागे कहों कहा या मन बोर को इन सिने हों लगायो दिन आना थ सगल पे पंजन जासता को बिसरायो सुआन पूछ जियों पयो ना सुदो बहुत जतन में कीनो नान कलाज बिर्द की राखो नाम तो हारो लीनो सुआन पूछ जियों पयो ना सुदो बहुत जतन में कीनो नान कलाज बिर्द की राखो नाम तो हारो लीनो वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते एहन आजदे पवित्तर हुकुनों में जो सुरी दिवार साव अमर सारत वाहन सहेव सुरी गुरू तेग बहाद साह मारजदे वचारन कीते हुएं सोट राख दे विच गुरू साव जी प्रमान कर दे कहने नहें पाई इस जगत विच कोई तोड साथ निबा अनवाडा मित्तर में नहीं वेख्या सारा संसार अपने सुख विच ही जुटा पया है दुख विच कोई किसे दे नाड साथी नहीं बनदा ठेराओ ये पाई इस तरी मित्तर पुत्तर रिष्टेदार ये सारे ता नाड ही पयार कर दे हन जदोई इना ने मनुकनु कंगाल वेख्या तदो साथ शेट के सारे नास जैन दे हन हे पाई मैं इसे चले मननू की समझामा इसने इना कच्चे साथिया नाड पयार पाया हुए है जिड़ा प्रमातमा गरीबा ना राका ते सारे डर्द नास करन बाड़ा है उस दी सिफसला इस ते पलाई हुई है हे पाई जिमें खुटे दी पूश सिद्धी नहीं हुँदी इसे तरह इस मन दी परमातमा दी जाद बलों ला परवाही हट दी नहीं मैं बहुत जतन कीता है हे नानक आख हे प्रभू अपने मुड़क तीमा दे प्यार वाड़े सुबादी लाज रख मेरी मददकार ता ही मैं तेरा नाम जब सक्द हाँ वही कुछी का खाल साओ वही कुछी की फते दिस हुकमनमा भाम श्री दर्वार साव अमर सार अनाओ अटर बुरू अटेगवा धसाम माराग अणर सोट राग सोट 9th महल Guru Sahib Ji says that in this world, I have not found any true friend. The whole world is attached to its own players. And when trouble comes, no one is with you, boss. Wives, friends, children and relatives, all are attached to wealth. When they see a poor man, they all forsake his company and run away. So, what should I say to this crazy mind, which is affectionately attached to them? The Lord is the master of the meek, the destroyer of all fears. And I have forgotten to praise him like a dog's tail, which will never straighten out. The mind will not change, no matter how many things are tried. Says Nanak, please, Lord, uphold the honor of your innate nature. I chant your name, Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh.